फ़िलहाल जो टायर की कंडीशन है वो आप लोगों के सामने है, देख सकते हैं यहाँ पे देखिए। तो और भी है ओके, ये देखिए MRF रिव्स, ये देखिए। और टायर की जो साइज़ है वो है 140/60। तो चलिए टायर को चेंज करते हैं, उसके बाद आप लोगों को दिखाएंगे कि टायर कौन सा मिला, कितने में मिला, और सब कुछ बताएंगे। ये देखिए मैंने टायर चेंज कर लिया है। पहले का जो कंडीशन था वो आप लोगों को दिखाया, और उसके बाद टायर चेंज करने के बाद ये कंडीशन है। और हाँ, एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा कि बहुत से भाई टायर को अपग्रेड करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। कहा गया भाई साइज़, हाँ ये देखिए 140/60। यहाँ पे बहुत से भाई चाहते हैं कि 150/60 लगा लिया जाए, लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो ये वाला जो पार्ट है ना एलॉय, इसकी जो साइज़ है यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसकी जो साइज़ है इसके साइज़ से टायर की साइज़ मैच करना चाहिए, वरना आप लोगों का टायर जल्दी ख़राब होगा। क्यों? क्योंकि ये वाला पार्ट जो है और इस साइड जो पार्ट रहता है टायर का, वो रहता है 140 का थोड़ा सा छोटा, और 150 का रहता है थोड़ा सा बड़ा। तो जब आप टायर सेट करेंगे तो सोचिए ये वाला पार्ट कितना अंदर जाएगा, और अंदर जाने के बाद ये वाला हाँ, तो टायर को अपग्रेड करने से जो प्रॉब्लम आएगी वो है ये टायर जो है और ये एलॉय जो है, ये दोनों के लिए बने हैं। जैसे कि आप लोगों को समझाना चाहूँगा कि एलॉय का जो साइज़ है और टायर का जो साइज़ है वो एकदम ठीक ठाक है, लेकिन जब आप 140 की जगह 150 लगाएंगे तो टायर बड़ा हो जाएगा, मतलब यहाँ से जो यहाँ का साइज़ है ये बड़ा हो जाएगा और एलॉय पड़ जाएगा छोटा। तो क्या होगा, टायर
यहाँ से फटना स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ से टायर में प्रॉब्लम आना चालू हो जाएगा। ये वाला जो पार्ट है ये फटने लगेगा। तो ये टायर समझ लीजिए आप, MRF कहता है 23,000, और अगर आप लोग अपग्रेड करते हैं तो वो चलेगा लगभग 18 से 19,000। तो आप लोगों का नुकसान कितना हुआ आप लोग ही समझ लीजिए। बस इतना ही कहना चाहूँगा। और टायर को अपग्रेड मत करिए, जो वाला साइज़ कंपनी दिया है वही लगाइए, क्योंकि वही आपके बाइक के लिए ठीक ठाक है। और हाँ, आप लोगों को एक चीज़ कहना चाहूँगा कि आप लोगों को अगर FZ के बारे में कुछ जानकारी चाहिए, जैसे कि भाई मेरे बाइक में ये प्रॉब्लम आ रही है, भाई मेरे बाइक में ये हो रहा है, वो हो रहा है, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे आप क्वेश्चन कर सकते हैं और मैं आप लोगों का क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दूंगा। और मुझे इस बाइक को यूज़ करते हुए लगभग 3.5 से 4 साल हो गया। तो इसके बारे में मैं बहुत कुछ आप लोगों को बता पाऊँगा। तो आप लोग अगर जानना चाहते हैं इस बाइक के बारे में, कुछ प्रॉब्लम हो, कुछ अच्छाइयाँ हो, कुछ बुराइयाँ हो, तो आप लोग पूछिएगा ज़रूर, मैं आप लोगों को बताऊंगा और क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दूंगा। तो आप लोग क्वेश्चन कीजिएगा। और हाँ, वीडियो को अच्छा लगा तो शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा।